एक बार की बात है, आश्चर्य से भरी दुनिया में टिमी नाम का एक छोटा लड़का रहता था। एक दिन भई दोपहर में अपने घर के पीछे बने वाड़े में खेलते समय टिम्मी एक रहस्यमयी चमकते हुए बीज पर नजर गई। उसने उसे रहस्यमयी तरीके से देखते हुए कहा, ये क्या चीज है? फिर अचानक टिमी को एक मधुर सी आवाज सुनाई दी। टिमी आवाज ने मंत्रमुग्ध होकर उसके पीछे चल दिया। वह आवाज टिमी को बगीचे में छिपे हुए रास्ते की और ले जा रही थी, जो प्रकृति के चमत्कारों को प्रकट कर रहा था। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते गए, हवा ने कहानियां सुनाई कि कैसे पेड़ हमें सांस लेने के लिए हवा, खाने के लिए फल और आराम करने के लिए छाया प्रदान करते हैं। टिम्मी मंत्रमुग्ध हो गया। उसकी आंखें विस्मय से चौड़ी हो गई। लेकिन हमें इसकी आवश्यकता क्यों है? अचानक वे एक खुले मैदान में पहुंचे जहां मां प्रकृति स्वयं प्रतीक्षा कर रही थी। एक गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ उन्होंने समझाया, रोपा गया हर पेड़ जीवों के लिए एक घर है, हमारी हवा के लिए एक क्लीनर है और हमारे पर्यावरण का संरक्षक है। मां प्रकृति की बातों से प्रेरित होकर टिम्मी ने अपने बगीचे में रहस्यमयी बीज बोया। दिन हफ्तों में बदल गए और बीज एक शानदार पेड़ में बदल गया, जो टिम्मी के साहसिक कार्य और साहस का जीता जागता सबूत है। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि पेड़ लगाकर हम उस ग्रह का पोषण करते हैं जो हमारा पोषण करता है। ऐसी और भी अच्छी अच्छी कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।